राम राम दोस्तों, आज हम बात करेंगे विंडो 11 में आवाज़ नहीं आ रही स्पीकर से। इसको चालू कैसे करते हैं। कोई भी गाना बजाते हुए में आवाज़ नहीं आ रही है तो पहले अपने को कंट्रोल पैनल ओपन करना है। ये रहा कंट्रोल पैनल, इसको ओपन करना है। इसको ओपन करने के बाद में यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा हार्डवेयर एंड साउंड, इसको ओपन करना है। इसको ओपन करने के बाद में यहाँ पर अपने को ऑप्शन मिलेगा साउंड, इसको ओपन करना है। इसको ओपन करने के बाद में यहाँ पे आपको देखना ये ऑप्शन मिल रहा है डिजिटल ऑडियो, इसको ओपन करना है। इसको ओपन करने के बाद में तीनों फंक्शन ये देखो, एडवांस है, स्पेशलिस्ट साउंड है, इसको तीनों को देखना है। एडवांस में जाना है। एडवांस में जाने के बाद पहले टेस्ट करना है इसको, आवाज़ आ रही है कि नहीं आ रही है। यहाँ पे नहीं आ रही है तो अपने को स्पेशलिस्ट साउंड में जाना है। यहाँ पे ऑफ है, विंडो 8 होनी, इसको ऑफ ही रखना है। वापस जनरल में जाना है। यहाँ प्रोफेस्टीज में ओके जा करना है या ड्राइव में जाना है। ये माइक्रोसॉफ्ट 19 तारीख को ऑफर हुआ है, इसको ओके करना है। इसको ओके करने के बाद वापस एडवांस में जाना है। एडवांस में जाने के बाद में वापस टेस्ट करना है, आवाज़ नहीं आ रही है। इस पर साउंड में जाना है, ये ऑफ है। इसके लेवल में जाना है, ये आवाज़ 100% है कि नहीं आप देख लेना। बैलेंस सही है, बराबर है। वापस ओके करना है। साउंड ओके करना है। ये विंडो डिपार्टमेंट, इसको ओके करना है। नो साउंड डिपार्टमेंट, विंडो डिपार्टमेंट मोल्डफिट, इसको ओके करना है। बस सेव करना है, वापस कट करना है। ये ऑप्शन सब चालू पड़े देखो, ओके करना है। लगभग ये सॉल्व हो गया है। अब इसको सेट करके वापस ओपन करना है इसको। मेरा तो स्टार्ट ही था, आपको बताने के लिए मैंने किया है। लगभग आपका भी ये सब सही हो गया होगा। रीस्टार्ट 3 बार करना, ये पहले रेफर करना 3 बार, बाद में इसको रीस्टार्ट करके वापस ओपन करना। बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए, और मेरे वीडियो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। कमेंट करके बताना आप कहाँ से देखी वीडियो, आपका फ़ोन सही हुआ कि नहीं हुआ, लैपटॉप सही हुआ कि नहीं हुआ।